हेलो गाइज, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी ठीक होंगे। सो हुण आपां हमारे दोस्तों को लेने जा रहे हैं उनके गाँव। अभी हम हमारी जो गाड़ी है वो गैरेज से बाहर काट रहे हैं। उसके बाद हम जाएंगे हमारे दोस्तों के विलेज में। पीछे वो एक स्कूटरी है, वो भी खड़ी है। फाटक लग चुके ने, रेल गड्डी आने वाली हैगी। ते फिर आपां जदों फाटक खुल के फिर जावांगे। सारियां गड्डियां लाइन दे विच खड़ियां नेगियां।